बस्तर में लगातार हो रही भारी बारिश से नदी नाले उफान पर हैं और कई सड़कें बाधित हो गई हैं। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष एवं विधायक किरण देव ने आज परियागुड़ा और गढ़िया का दौरा कर ग्रामीणों से मुलाकात की और हालात का जायजा लिया। भारी वर्षा से उत्पन्न बाढ़ जैसी स्थिति पर उन्होंने अधिकारियों से चर्चा कर राहत और सुरक्षा संबंधी आवश्यक व्यवस्था सुनिश्चित करने के निर्देश दिए। प्रभावित गांवों तक समय पर मदद पहुंचे और लोगों की सुरक्षा प्राथमिकता रहे, इस पर खास जोर दिया गया। उन्होंने अपील की कि लोग भारी बारिश के बीच सतर्क रहें, बाधित सड़कों और नदी नालों के करीब न जाएं तथा प्रशासन के निर्देशों का पालन करें। प्रशासन लगातार हालात की निगरानी कर रहा है।